लेटस के पत्ते अगर आपने खरीदे हैं, आपने बर्गर में यूज कर लिए पर फिर भी बचे हुए हैं, या फिर खरीदने के बाद फ्रिज में पड़े पड़े मुरझा गए हैं, तो एक बोल में ले पानी और डालें थोड़ी सी बर्फ के क्यूब्स। बर्फ के क्यूब्स की बजाय आप ठंडा पानी भी यूज कर सकते हैं, पर अगर आप नॉर्मल पानी ले रहे हैं तो उसमें बर्फ के क्यूब्स डाल दें। जितना लेटस आपको यूज करना है उतना ही तोड़कर आप इस पानी में डालें, अच्छे से डुबो दें और उसके बाद 10 मिनट तक रेस्ट करने के लिए रख दें। 10 मिनट के बाद लेटस के पत्ते एकदम करारे ताजे हो जाएंगे और आप इसे अपनी रेसिपी में यूज कर सकते हैं।